हमारे चैनल ज्ञान विशेष को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए। नमस्कार दोस्तों, मैं ईश्वर सोलंकी और आप देख रहे हैं ज्ञान विशेष। जो लोग बार बार बीमार रहते हैं, सर्दी जुकाम और एलर्जी से परेशान रहते हैं, इसके लिए मैं आज बेहतरीन नुस्खा बता रहा हूँ। इस प्रयोग में सौंठ, घी और गुड़ का उपयोग किया जाता है, जो सहजता से किचन में मिल जाएगा। इस नुस्खे में हम गुड़, घी और सौंठ का उपयोग करेंगे। तो सबसे पहले इन तीनों के गुण और फायदे की बात करते हैं। दोस्तों, सूखी अदरक को सुखाकर सौंठ बनाया जाता है। सौंठ आयुर्वेदिक गुणों का खजाना है। सौंठ में प्रोटीन, नाइट्रोजन, एमिनो एसिड, स्टार्च, ग्लूकोज, विटामिन और कैल्शियम पाया जाता है। सौंठ में कैंसर रोधी गुण मौजूद होता है, जो कैंसर की कोशिकाओं को बढ़ने से रोकता है। इसके अलावा यह गर्भाशय के कैंसर की संभावना को भी नष्ट करता है। सौंठ से गठिया, डायरिया, खांसी, सिरदर्द, माइग्रेन, हिचकी, गैस, अफारा जैसे कई रोग दूर होते हैं। इसके सेवन से पाचन क्रिया मजबूत बनती है और भूख बढ़ती है। सौंठ के सेवन से पेट दर्द, कब्ज और अपच जैसी समस्याएं दूर होती है। सौंठ को पानी के साथ उबालकर बार बार पीने से डायरिया मिटता है। सौंठ को दूध के साथ उबालकर ठंडा होने के बाद पीने से हिचकी बंद हो जाती है। दोस्तों, सौंठ के बाद अब हम गुड़ के फायदे की बात करेंगे। गुड़ स्वाद के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत ही बेहतरीन औषधि है। गुड़ के सेवन से पेट की कई प्रकार की समस्या का हल हो जाता है। यह पाचन को सुधारने में सहयोगी होता है और सर्दी में यह अमृत के समान है। दोस्तों, गुड़ की तासीर गर्म होती है। यही कारण है कि ये सर्दी, जुकाम और कफ को दूर करता है। इसका सही तरीके से उपयोग किया जाए तो ये बेहद फायदेमंद है। सौंठ को गुड़ के साथ खाने से जोड़ों का दर्द दूर होता है और रक्त शुद्ध हो जाता है। इसके अलावा रक्त का संचार सुचारू हो जाता है। गुड़ में आयरन का अच्छा स्रोत पाया जाता है। गुड़ के सेवन से शरीर में आयरन की कमी दूर होती है और शरीर में ऊर्जा का स्तर बनाए रहता है। गुड़ में एंटी एलर्जिक तत्व होने से बार बार सेके आना और सर्दी जुकाम जैसी समस्या जड़ से खत्म हो जाती है। इसके अलावा गुड़ का सेवन अस्थमा के लिए भी बहुत फायदेमंद है। दोस्तों, अब जानते हैं घी के फायदे। घी में विटामिन, कैल्शियम, फास्फोरस, मिनरल्स और पोटेशियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो शरीर के लिए बेहद फायदेमंद है। यह लंबे समय तक युवावस्था को बनाए रखता है। इस प्रयोग में सौंठ का चूर्ण 2 ग्राम, घी 3 ग्राम और गुड़ 5 ग्राम से 10 ग्राम की मात्रा में लेकर अच्छी तरह मिलाना है। अब सुबह में उठकर इस औषधि का खाली पेट सेवन करें। इसी प्रकार दोपहर खाने के 3 घंटे के बाद इसका सेवन करें। 15 से 20 दिनों तक लगातार इस प्रकार सेवन करें। दोस्तों, ये नुस्खा बिल्कुल साधारण सा लगता है, लेकिन जिन लोगों को हमेशा सर्दी रहती हो, इनकी सर्दी हमेशा के लिए छूट जाती है। पाचन क्रिया मजबूत होने से पेट की सभी प्रकार की समस्याएं दूर होती है और साथ में संधिवात से भी छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों, इस जानकारी को अपने स्नेहीजनों और मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करें। आपका दिन शुभ हो, मंगल हो।